तो बड़ा चिल बंदा यार। उसने बोला व्हेनेवर यू इन यूएस नेक्स्ट ड्रॉप मी अ टेक्स्ट एंड आई वांट टू डू दिस एपिसोड विद यू, आई सेंड यू द क्वेश्चंस प्रायर। तो उसने बोला कि नो नो इट्स ओके। मैंने इट्स ओके मतलब क्या, नो नो इट्स ओके, यू कम एंड टेल मी वेयर यू स्टेइंग। और फिर जब मैं प्लेन में था तब मैंने वो एपिसोड लिखा, वो 21 घंटे की जर्नी में। वो आया, वो उसकी सबसे बढ़िया बात थी। वो चाहता तो वो अवॉइड कर सकता था, वो चाहता तो वो सवाल बदलवा सकता था। जैसे सवाल थे उसने बोला मुझे मैं खुली किताब हूँ, आई एम एन ओपन बुक, यू नो एवरीथिंग अबाउट मी। मैंने कहा या, कह रहा देयर इज नो नीड टू हाइड एनीथिंग, कह रहा लेट्स डू इट, आई एम नॉट अ गुड एक्टर, सो इफ आई ओवर एक्ट देन यू नीड टू टेल मी दैट आई एम ओवर एक्टिंग। सीधा सिंपल कट टू कट, मतलब कुछ ऐसा नहीं था। उसको देख के लग रहा था अरे बाप रे भाई, तू हमारे सबकी पेन ड्राइवों में है यार तो हमारी सबकी सर्च हिस्ट्री में है। और उसको कुछ ही नहीं, उस चीज़ का कुछ भी नहीं है, बिल्कुल एकदम नॉर्मल नॉर्मली है वो, उसके लिए वो जॉब है उसका, मतलब हमारे लिए हुआ था वो और उसके लिए जॉब है वो।